जय श्री राम दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube चैनल ज्ञान स्टार प्लस। तो दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। दोस्तों, आज हम आपको एक बड़ी ही अनोखी अद्भुत पहेली लेकर के उपस्थित हुए हैं। पहेली बड़ी सार गर्भित और वर्तमान पर भी खरी है। दोस्तों, पहेली हमसे रास्ते चलते पूछी गई थी कि आर कस नींद किसाने खोवे, चोरे खोवे खांसी, टका ब्याज साहूकारे खोदे, राणे खोवे हांसी। दोस्तों, बड़ी अद्भुत पहेली पूछने वाले ने पूछी है कि इसका अर्थ बताइए। दोस्तों, हम इसी पहेली का अर्थ बताने जा रहे हैं। इससे पहले जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उन भाइयों से मेरा निवेदन है कि वे भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों, पहली लाइन में लिखा है कि आरकस नींद किसाने खोवे। दोस्तों, जैसा कि पहली लाइन अपने आप कह रही है कि एक कृषक को आलस नहीं करना चाहिए। खैर छोड़ो, अब वर्तमान में तो मशीन चल गई हैं, लेकिन ये प्राचीन समय से और वर्तमान तक खरी उतर रही है। उस समय जब हल बैलों से खेती किया करते थे, तो उस समय किसान आदमी आलस करता ही नहीं था। उसको बेचारे को 4 बजे ही अपने बैलों को जुए में जोड़ना पड़ता था और जाकर के खेत जोतना पड़ता था। दोस्तों, खेत को जोतने के पश्चात जब फसल की बुवाई हो जाया करती थी, तो उसके पश्चात उसमें सिंचाई करनी पड़ती थी। सिंचाई के लिए कुओं में बैलों को जोता जाता था। दोस्तों, जिन्हें हम चरस बर्त कहते हैं, उन चरस बर्तों के द्वारा पानी निकाला जाता था कुएं से। कहते हैं चरस में एक ही बार में 12 मन पानी आता था। बार बार उससे पानी भर के लाते और कुएं के ढाने में खला देते। इस प्रकार से दोस्तों, और डांगिर, जिनको डांगिर कहते थे और अन्य प्रांतों में उनको गूल कहते हैं, तो उन डांगरों में पानी चलता था जिससे खेत में सिंचाई होती थी। और तब जाकर के किसान अपने लिए खाने को अन्न प्राप्त करता था। यदि वह किसान उस समय आलस कर जाए या कर जाता, तो उस समय वह भूखा मर जाया करता था। इसी प्रकार से वर्तमान में यदि किसान अब आलस कर जाए, दोस्तों, अब भी किसान की हालत देखिए। मशीनी युग है, फिर भी बेचारा रात्रि में खेत में जोत लगाता है। जब रबी की फसल का समय बोने का आता है, तो उससे पहले क्वार के माह में खूब जोत लगाता है और जोत लगा के बुवाई करता है। कहता है खेत पछड़ ना जाए, क्योंकि मुझे इसमें फसल बोनी है, और समय पा करके वो फसल बोता है। तो दोस्तों, पहली लाइन का अर्थ स्पष्ट हुआ कि आरकस नींद किसाने खोवे, चोरे खोवे खांसी। दोस्तों, ये चोरों पर खरी उतर रही है। दूसरी लाइन, यदि कोई व्यक्ति चोरी का धंधा करता है और रात्रि में जाकर के किसी की भैंस खोलने चला गया, किसी के माल को चुराने चला गया, और यदि उसको खांसी आ गई, तो समझो पकड़ा गया और वह मारा गया। क्योंकि चोर बिल्कुल खांस नहीं सकता, चोर के खांसी नहीं मिलेगी, बाकी सभी के खांसी आ सकती है। यदि किसी चोर के खांसी आ गई, तो चोर चोरी नहीं कर सकता। तो दोस्तों, चोरे खोवे खांसी, ये बात भी खरी उतर रही है। तीसरी लाइन में लिखा है दोस्तों, जो कि बड़ी ही अनूठी बात लिखी गई है कि दोस्तों, आरकस नींद किसाने खोवे, चोरे खोवे खांसी, और टका ब्याज साहूकारे खोदे। दोस्तों, साहूकारा कहते हैं लेन देन। हम प्राचीन समय में साहूकारों से ही लेन देन किया करते थे, क्योंकि बैंक नहीं थी इस तरह से। और दोस्तों, उस लेन देन में
वह हमसे ब्याज वसूला करता था और वो 1 टका की ब्याज हुआ करती थी उस समय। अब वो ज़्यादा जो ब्याज होती है दोस्तों, उसका पैसा बड़ी मुश्किल से ही चुकाया जा सकता है। और वर्तमान में तो दोस्तों 2 रुपया सैकड़ा, 3 रुपया सैकड़ा, 4 रुपया सैकड़ा, 5 रुपया सैकड़ा तक ब्याज वसूल रहे हैं। अब क्या है, व्यक्ति दे पाता है तो दे पाता है, अन्यथा नहीं दे पाता है। जब वह पैसा नहीं दे पाता है तो उसकी लाइन खत्म हो जाती है, फिर पुनः वह उस जगह से पैसा नहीं ले सकता, माना कि वह उस पैसे को रखता नहीं है, क्योंकि कोई भी अपने ऊपर कलंक नहीं लेना चाहता। ये तो एक ईमानदारी दुनिया में अब भी है दोस्तों, भले ही इस कानून को ख़त्म कर दिया है। पहले जो भौरे हुआ करते थे, साहूकार हुआ करते थे, वो कर्ज लेने वाले की जेल करा दिया करता था राजाशाही ज़माने में, लेकिन अब नहीं होती है। फिर भी दोस्तों साहूकारा तो साहूकारा होता है, यदि किसी का समय पर पहुंचा दोगे तो फिर भी उस जगह से प्राप्त कर लोगे। तो दोस्तों टका ब्याज साहूकारे खोवे, राणे खोवे हाँसी। दोस्तों बड़ी ही अनुपम बात अंतिम लाइन में लिख दी है पूछने वाले ने कि स्त्री जाति को हाँसी खो देती है। स्त्री जाति बड़ी अच्छी होती है, परंतु यदि वह किसी से मजाक करने लग गई, हंसी मजाक करने लग गई, तो समझ लो उसका चरित्र समाप्त हो गया। क्योंकि हंसना ही सबसे बड़ा पाप है स्त्री के लिए। अगर स्त्री हंसने लग गई तो समझ लो फंसने लग गई, ये भी नियम है। दोस्तों मैंने बहुत कड़वी बात कह दी स्त्री जाति के बारे में, लेकिन ये प्राचीन कहावतें गलत नहीं हैं। और जब तक वह हंसी नहीं करेगी तो तब तक कोई उसकी तरफ झांक भी नहीं सकता है। और जब वह हाशियों पर उतर गई तो समझो कि वह मर गई। इस प्रकार से वह समाज से फिर दूषित हो गई। तो दोस्तों ये बड़ी ही सुंदर लाइनें हैं, पहेली बड़ी ही अद्भुत थी ये, इसलिए मैंने इस पहेली का उत्तर दिया। हालांकि ये पहेली धार्मिक नहीं है, लेकिन भूत भविष्य वर्तमान ये सभी पर हमेशा खरी उतरेगी। और दोस्तों इस पहेली के जो विचार हैं उनका पालन करने वाला इंसान या स्त्री पुरुष जो भी है वह कभी भी दुखी नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें बहुत बड़ी शिक्षा है। ये अपने आप में, ये अपने आप को सुरक्षित रखने की शिक्षा है। तो दोस्तों मैं समझता हूँ आपको इस पहेली का उत्तर समझ में आया होगा, इसलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राम।